18 फरवरी 2007 रात करीब 11:53 बजे हरियाणा के पानीपत के पास समझौता एक्सप्रेस में दो बड़े धमाके हुए। दिल्ली से लाहौर जा रही थी इस ट्रेन में लगभग 68 लोगों की जानें गईं। यह हमला भारत और पाकिस्तान के बीच शांति प्रयासों को बंधित करने के लिए किया गया था। जांच में पता चला कि बमों में डिजिटल टाइमर और ज्वलनशील सामग्री थी। हालांकि कई आरोपियों को गिरफ्तार किया गया, लेकिन बाद में उन्हें बारी बारी कर दिया गया। समझौता एक्सप्रेस बम धमाका दोनों देशों में रिश्तों में एक काला अध्याय बनकर रह गया।